ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਕਾਈ ਨਿਊਜ਼ ਪੰਜਾਬ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੰਨਤ। ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅੱਜ ਦੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੀ ਘਾਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਮੁੱਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬੜੇ ਭੜਕੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਧਰਨੇ ਦੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਸੈਸ਼ਨ ਦੀ ਤੇ ਰਾਜੋਆਣਾ ਦੀ ਚਿੱਠੀ ਦੀ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਮੌਜੂਦ ਰਹਿਣਗੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਵਿਵੇਕ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਵਿਵੇਕ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜੀ ਜੰਨਤ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੇ ਸਕਾਈ ਨਿਊਜ਼ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਜੀ ਵਿਵੇਕ ਜੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਸੀਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਧਰਨਾ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਚੱਕਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਅੱਜ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਸੈਸ਼ਨ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਸੀਗਾ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮੋਹਾਲੀ ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਅੱਜ ਘਰ ਵਾਪਸੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਚਾਲੇ ਪੈ ਗਏ ਨੇ। ਜੀ ਜਨਤ, ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ 3 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਧਰਨੇ ਦੀ ਕੌਲ ਸੀਗੀ, ਸੋ ਅੱਜ ਉਹ ਕੌਲ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਚਾਲੇ ਪੈ ਗਏ ਨੇ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਆਪਣੇ ਏਅਰਪੋਰਟ ਰੋਡ ਹੈ, ਸੋ ਉੱਥੇ ਬੈਸਟੈਕ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁਣ ਟਰਾਲੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਪਰ ਜਨਤ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ, ਸੋ ਇਹ ਮੰਗਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 1.5-2 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲਟਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਮੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, ਸੋ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਂ ਬਿਤਾਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਦਿਨ ਕਿਸਾਨੀ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਦਿਨ ਸੀ। ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਲੋਕ ਸਿਖਾਇਆ ਕਿ ਕਿਰਤ ਕਰੋ ਵੰਡ ਛਕੋ, ਸੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਰਤ ਕਰਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਬੀਜ ਬੀਜਿਆ, ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਦਿਹਾੜਾ ਸੀ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਸੀ। ਸੋ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਤੀਸਰਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਨਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਜਨਤ ਮਜਬੂਰ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਜਦੋਂ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਬਹੀਰਾਂ ਕੱਟ ਕੇ ਦਿੱਲੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਰਚਾ ਲਾਉਂਦੇ, ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਹੁੰਦਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਸਾਲ 2021 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਉਹ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ 3 ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਉਹ ਵਾਪਸ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਜੀ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੀਸਰਾ ਗੁਰਪੁਰਬ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਨਾਇਆ, ਪਰ ਉਹੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਨਾਇਆ, ਕਿਸਾਨ ਬੇਸ਼ੱਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਹੌਸਲੇ ਬੁਲੰਦ ਸੀ। ਬੀਬੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਭਾਵੁਕ ਵੀ ਹੋਏ ਕਿ ਸਾਡੇ ਘਰ ਪੋਤਾ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਾਰਡਰਾਂ 'ਤੇ। ਸੋ ਬਾਰਡਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ, ਸੜਕਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਘਰ ਬਣ ਗਏ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ। ਜੀ, ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਉਹ ਨੱਚ ਰਹੇ ਨੇ, ਗਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾ ਰਹੇ ਨੇ ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਜਨਤ, ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਾ ਤਾਂ ਮੰਗਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਨਾ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਹਜੇ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਮਿਲਿਆ। ਸੋ ਜਸ਼ਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਇੱਕ ਹਾਂ ਕਿ ਗੁਰੂ ਦੇਵ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਸੀ, ਸੋ ਉਹਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸੀ ਇੱਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਆ ਗਮ ਹੈ, ਪਰ ਖੁਸ਼ੀ ਵੀ ਇੱਕ ਮੌਕਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਹੈ, ਸੋ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਦੀਪਮਾਲਾ ਜਿਵੇਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਵੇਂ ਹੀ ਕੱਲ੍ਹ ਮੋਹਾਲੀ ਦੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੀਪਮਾਲਾ ਹੋ ਰੱਖੀ ਸੀ 11 ਫੇਸ ਵਾਲੇ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਸੋ ਲੱਗੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸੜਕ ਹੈ, ਸੋ ਇਹ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕਿਤੇ ਇਕੱਠੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸੰਗਤ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ। ਪਰ ਅੱਜ ਦੇ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ 3 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਕੌਲ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਉਹ ਵਾਪਸ ਅੱਜ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਮੋੜ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਰ ਜਨਤ, ਕੱਲ੍ਹ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇਖੀਆਂ ਜਨਤ, ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ 6-6 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਰਾਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਹੋਏ ਸੀ, ਸੋ ਸੇਮ 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਕੇ ਕਿਸਾਨ ਇੱਥੇ ਵੀ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀ। ਪਰ ਉਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬਨਵਾਰੀ ਲਾਲ ਪੁਰੋਹਿਤ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ 11 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਓ, ਮੰਗਾਂ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਟਾਰਗੇਟ, ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਪੂਰੇ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਆਪਾਂ ਮੋਹਾਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਤਾਂ ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਸਾਰਾ ਸਿਰਫ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਕੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੇਂਦਰ ਨੇ ਮੰਗਾਂ ਮੰਨਣੀਆਂ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ MSP ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਲਖੀਮਪੁਰ ਖੀਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ਼ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਪੂਰਨ ਕਰਜ਼ਾ ਮੁਆਫ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਹਜੇ ਤੱਕ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੱਕੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾਅ ਕਰਨ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਝੂਠੇ ਪਰਚੇ ਰੱਦ ਕਰਨ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਆਵਜ਼ੇ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਹੋਵੇ, ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਉਹ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਸੀ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਕੱਲ੍ਹ ਗਵਰਨਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਚਿੱਠੀ ਆ, ਗਵਰਨਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸੁਨੇਹਾ ਆ ਗਿਆ, ਗਵਰਨਰ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਸੁਨੇਹਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਪਰ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟਾਰਗੇਟ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਈ। ਪਰ ਵਿਵੇਕ ਜੀ, ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਪੂਰੇ ਦਿਨ ਦੀ, ਗਰਾਊਂਡ ਜ਼ੀਰੋ ਤੋਂ ਰਿਪੋਰਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ 19 ਦਸੰਬਰ ਦਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮਿੱਥਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸੀਐਮ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸਾਨ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨਗੇ, ਜਨਤ ਉੱਥੇ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਟਾਰਗੇਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਈ ਸੀ, ਪਰ ਅੱਜ
खड़े पैरी जिहड़ा पंजाब सरकार दे वल्लों भी सद्दा दे दित्ता गया। सो जिहड़ा 11 बजे दा सद्दा बनवारी लाल पुरोहित होरां ने दित्ता सी उस समय जिहड़ा पंजाब सरकार ने जिहड़ा सद्दा दे दित्ता, सो जिहड़े पंजाब दे खेतीबाड़ी मंत्री ने खुडियां साहब उहनां दे नाल अज किसानां दी मुलाकात होई, मीटिंग होई, उस तों बाद 12 बजे दा समां जिहड़ा सी उह गवर्नर साहब होरां दे नाल तय होया। सो 12 बजे जिहड़ा आ उत्थे गए। सो उस तों बाद जिहड़े फैसले होए किसानां दे, आख्या कि बड़ी पॉजिटिव वे दे विच गल्लबात होई आ। गुरमीत सिंह खुडियां होरां दे वल्लों जिहड़ा आ उह कहा गया कि तुहाडी 19 तरीक नूं मुलाकात जिहड़ी आ मुख्यमंत्री भगवंत मान साहब उहनां दे नाल करा दिंदे आ। सो उस समय आके तुसीं अपनियां मंगां दस दिओ ते उस उत्ते वी जिहड़ा तुरंत कोई फैसला लिया जा सकदा है। सो उस तों बाद जदों आ जांदे गवर्नर साहब वाली वारी दे उत्ते, सो गवर्नर साहब होरां ने जदों किसानां दा बवत मिलिया 32 मैंबरां दी जथेबंदी जिहड़ी इत्थे बैठी होई सी, पर 26 बंदे जिहड़े उहदे विचों गए होए सी। सो 26 बंदिआं दा वफद, 26 किसान आगूआं दा वफद जदों गवर्नर साहब नूं मिलिआ तां गवर्नर साहब दी पहली शब्दावली जिहड़ी तुहाडे नाल सांझी करन जा रहे हां कि पहली शब्दावली गवर्नर साहब दी इह सी कि देखो जी, मैं समझदा तुहाडा दर्द क्योंकि महाराष्ट्र दे विच मैं भी एक किसान दा बेटा आं। सो MSP नहीं मिलदी जां फिर कदों ही साडे फसल दा नुकसान हो जांदा, सो उसदा दुख मैनूं पूरा है। सो इस करके तुहाडीआं मंगां जिहड़ीआं ने मैं केंद्र तक जरूर लै के जाऊँगा ते जरूर इसदा हल जिहड़ा है ओह कढवा के दूंगा। सो इस तरह की संतुष्टी तो बाद, भरोसे तो बाद जिहड़ा किसानां ने आके 4 बजे मीटिंग कीती से, उस तों बाद प्रैस कॉन्फ्रेंस करके ऐलान कर दिता कि हुण सड़कां खाली कर दो। सो जन्नत अज दा दिन इन्ना अहम सी कि इधर मीटिंग खत्म हुई, उधर विशेष सैशन जिहड़ा सरद रुत्त इजलास वह शुरू हो गया। सो उस तों बाद जदों शाम नूं भगवंत मान होरीं जिहड़ा मुख्यमंत्री पंजाब ने संबोधन करदे ने, सो उस विच फिर एक गल दोहरा दिंदे ने, गल यह दोहराते हैं सारा ठीकरा जिहड़ा आ केंद्र सरकार दे सिर ते तां पांदे ही ने कि केंद्र दे वल्लों साडे फंड रोके गए ने, केंद्र सरकार दा बस नहीं चलदा तां जनगण मन जिहड़ा साडा राष्ट्रीय गीत गान है उस दे विचों पंजाब शब्द हटा देण, ते इस दे नाल ही जिहड़ा उहनां ने कहा कि किसानां दे मुद्दे दे उत्ते बोलदे होए कहा कि सड़कां रोकणा मसले दा हल नहीं। पर सवाल इक इह वी बणदा है कि जद तक सड़कां नहीं रोकदे तद तक मीटिंगां क्यों नहीं? किसान कोई पहली बार दा अंदोलन करन नहीं लगे, गन्ने वाले किसानां ते अज ही इह ट्वीट तां पा दित्ता गया, पर जदों गन्ने वाले किसानां ने जाके सड़कां रोकियां लोक खज्जल होए उस समय जिहड़ा जन्नत फिर मीटिंग लई बुला लिया गया। सो सेम दी सिचुएशन अज लै लईए कि मीडिया अदारिआं नूं पता हुंदा कि 26 तरीक नूं किसानां ने धरना लाणा, पुलिस तक पूरी इंटैलीजेंस पहुंची हुंदी है कि 26 तरीक नूं किसानां ने धरना लाणा, 3 दिन दी कॉल है, सरकारां कोल नहीं पहुंचदी, मुख्यमंत्री साहब कोल नहीं पहुंचदी कि किसानां नूं धरना लाउण तों पहलां ही जिहड़ा बुला लिया जांदा। इह गुरमीत सिंह खुडियां उहनां नूं पहलां ही जिहड़ा मीटिंग दे लई कह दित्ता जांदा कि भाई साहब तुसीं जाओ किसानां दीआं मंगां सुणो, जे कोई मंग पत्र दिंदे ने मंग पत्र लै लो ते उस तों बाद लिया के दे दिओ, जे हल कर लांगे कैबिनेट मीटिंग दे विच ते किसानां नाल मीटिंग रख लांगे जेकर साडे कोल कोई सोल्यूशन ना निकलिया। पर अजिहे बयान जिहड़े देणे कि सड़कां रोकणा हल नहीं, सड़कां रोकणा हल नहीं, सो सड़कां रोकण तों बाद ही जिहड़ा ने सरकारां दे वी कन्न खोलदे ने उहनां दे, जिहड़ा सड़कां रोकण तों बाद लोकां दा इक अग्रैशन निकल के आंदा सरकारां दे खिलाफ, जिहड़े धरना ला रहे हुंदे उहनां दे खिलाफ। हालांकि कल एक अद्धी स्थिति इदां दी वी सीगी जन्नत कि जदों असीं सड़कां दे उत्ते गए, सो जिहड़ी सड़क अंदोलन वाली सड़क है, सो इस पासे बेस्टेक मॉल है ते सामने एक सैक्टर पैंदा जिहना, तो उस दे विच जिहड़ा शाम नूं लोकल वेंडर्स खड़े हुंदे ने जिहड़े फास्ट फूड, जंक फूड या फिर होर कई तरीके दे खाण पीण दीआं चीज़ां ला के बैठे हुंदे ने। सो उहनां दे नाल वी गल्लबात कीती गई ऑफ कैमरा, तां बड़े खुश सी जी, वो खुश इस हिसाब नाल सी कि जिहड़ी साडी दुकानदारी 11 बजे तक चलदी सी हुण 1-2 बजे तक चल रही है, ते जिहड़ा असीं समान लै के आने 10-11 बजे तक सारा खत्म हो जांदा क्योंकि किसान ही इत्थों खा लैंदे ने। सो इत्थों सानूं रोटी भी जे पहला घर जाके बनानी पैंदी सी, हुण सानूं इत्थों बनी बनाई मिल रही है 2 दिनां तों, कि असीं आप भी खाने, असीं परिवारां लई पैक भी करके लै के जा रहे हां। सो अजिहीआं तस्वीरां जिहड़ियां दिल्ली दे विच सी ओह मोहाली दे विच वी बणनियां शुरू हो गईआं सी, पर जिहड़ा अज दा बयान है इक तां इह बड़ी खुशी वाली खबर है कि जिहड़े किसानां दीआं मंगां ने ओह अजे मन्नियां नहीं गईआं, पर कदम जरूर बधा दिता गया, एक ठंडे ठंडे वातावरण दे विच, एक मिठड़े वातावरण दे विच पूरी गलबात हुई है। सो किसानां नूं संतुष्टी हुई, किसानां नूं जिहड़ा थोड़ा जिहा ठरमे दा अहसास होया ते किसानां ने घर वापसी शुरू करती है। सो सड़क जिहड़ी आ उह वी खुलणी शुरू हो गई है, अद्धा रास्ता जिहड़ा हुण साफ हो गया। सो उस तों बाद जेकर गल करिए अज दे बयान दी, सो जिहड़ा बयान दिता गया कि सड़कां रोकणा हल नहीं, पर जिहड़ा सड़कां रोकण तों बाद ही जिहड़ा सरकारां नूं वी क्यों हल सोचदे ने, इह वी सोचण दी गल है जनत जी। अगले मुद्दे ते गल करदे आ, अज विधानसभा दा सैशन सीगा, पहला दिन सीगा किहो जिहा उत्थे दा माहौल सीगा, हंगामा भरिया रहा, हालांकि पूरे दिन दे विच देखिया गया है कि हंगामा भरिया रहा सैशन, ते की कुछ विरोधी धिरां दे वल्लों जिहड़े ने सवाल जवाब कीते गए ने। जनत अज दा सैशन जिहड़ा सी ओह 2 बजे शुरू होना सी, सो आपां 2 दिन दा सैशन नहीं, इहनूं कुल मिला के चलीए तां 1.5 दिन दा सैशन कहना,
क्योंकि जड़ी सीटिंग हुई है 2 बजे तो बाद हुई है, 2 बजे तो भी करीब 5:30-6 बजे की सीटिंग सी, सो वो अद्धा दिन ही कंसीडर होएगा। उस तो बाद कल का दिन जिन्ने बजे का भी समा मिला होएगा उस हिसाब से जी कार्रवाई शुरू होएगी। तो 1.5 दिन का अंदोलन जो 1.5 दिन का सैशन जो कह सकते हैं। सो अज के सैशन के लिए जन्नत रणनीति बहुत तगड़ी बनाई सी, चाहे वह पंजाब सरकार होवे या फिर होवे विरोधी धिर, दोनों अज पक्के पैरी सी। सो हंगामा होना तय सी क्योंकि मुद्दे अज सरकार को मुद्दे या मुद्दों के हल सरकार को भी सी, ते मुद्दे विरोधी धिर के कोल भी सी। जेकर गल करिए विरोधी धिर की, तो अज प्रताप सिंह बाजवा और ने भी मीटिंग सद ली सी जनरल जिहड़ा इजलास तो पहला, कि जिहड़ा इजलास 2 बजे होना से उस तो पहला 11 बजे पंजाब कांग्रेस भवन के मीटिंग होंगी है, जिस दे विच सारे कांग्रेसी लीडर इकट्ठे होंगे ने, तो किहड़े मुद्दे चुकने ने उस दे उत्ते गलबात की जाती है। सो अज प्रोपर मुद्दे चुके गए ने, चाहे वो एक जी अध्यापक के वलों सुसाइड किया गया श्री आनंदपुर साहब के, वो मुद्दा भी अहम रहा। इस तो इलावा माइनिंग का मुद्दा जो प्रगट सिंह होर वालों चुकया गया कि जिहड़ियां जमीनां ईडी ने जब्त कीतियां ने उस दे उत्ते माइनिंग किवें हो रही है, सो वह भी मुद्दा अहम से। इस तो इलावा जिहड़े पलटवार करने से सरकार ने वह भी पूरी तैयारी के नाल लाई सी कि जिवें 1158 वालों का मुद्दा उठा, सो उत्थे हरजोत बैंस होरी जिहड़ा सिक्ख्या मंत्री ने वह भी कागज पत्र लैके आ गए जी, कि भर्तियां जिहड़ियां ने प्रगट सिंह होरां ने कीतियां सीगियां। उस वेले गुरु नानक देव यूनीवर्सिटी के जिहड़ा ने वाइस चांसलर ने उन्होंने कहा भी नियुक्तियां गलत है, तुसीं किवें कर रहे हो। सो उस दे उत्ते काउंटर भी जिहड़ा प्रगट सिंह होरां दे वल्लों कोई कीता नहीं गया, पर जिहड़ा उही कह रहे ने कि इस तों पहलां अज विरोधी धिरां ने भी मीटिंग की कि जिहड़े सैशन दे विच सवाल चुकने ने किवें चुकने ने। सो जिहड़ा पंजाब सरकार है उसके वालों भी जिहड़ा मुद्दों नूं लैके एक हंगामी मीटिंग उन्होंने भी सद ली सी 12 बजे के करीब, कि 2 बजे सैशन से 12 बजे जिद्दां ही किसानां वाले पासों वेले हुए सारे ने मीटिंग जिहड़ा उह रख ली। सो मीटिंग दे विच हर एक मुद्दा विचारिया गया। सो हुण कल दी उम्मीद है कि कल किहड़े जिहड़ा ने बिल ने वो पास किए जाते हैं सैशन दे विचों, केड़े नूं मंजूरी मिलती है केड़े नहीं मिलते तो बाद दीयां गल्लां ने, पर केड़े मते पाए जाने ने क्योंकि 2 मनी बिल हजे भी पेंडिंग ने गवर्नर कोल। इस तो इलावा जिहड़ा जिहड़ा गुरबाणी दे उत्ते मता पाया गया सी गुरद्वारा सोध एक्ट दे विच, वह भी बिल हजे गवर्नर कोल पेंडिंग है। इस तो इलावा पंजाब दीयां यूनीवर्सिटियां दा चांसलर जिहड़ा है वह गवर्नर दी थां ते मुख्यमंत्री साहब होरां नूं लाया जावे, यह भी बिल जिहड़ा हजे गवर्नर कोल पेंडिंग ने। सो पेंडिंग बिल भी ने, उस तो बाद हुण सरद रुच दा इजलास भी आ गया, पर यह पहला पंजाब दा नहीं मतलब मान सरकार दे समय दा पहला इजलास है जिहड़ा बिना किसी रुकावट तो होया है, क्योंकि हर इजलास तो पहला पंजाब सरकार कॉल दिंदी सी ते गवर्नर चिट्ठी लेके उसनू गैर संविधानिक ऐलान दिंदे सी। सो इह पहला सैशन है जिहड़ा बिना किसी रोक टोक तो होया। सो मुख्यमंत्री साहब होरां ने जदों स्पीच दित्ती उस दे विच भी क्लीयर कीता कि जिहड़ा सुप्रीम कोर्ट दा धन्नवाद कीता कि उहनां दे करके जिहड़ा असीं कार्रवाई कर रहे हां ते हुण जिहड़ा आ कम करन दा मजा आएगा। सो उस तों बाद उही बार पलटवार हमेशा की तरह कि केंद्र सरकार के उत्ते गाह सुटती गई, विरोधियों ने मान सरकार के उत्ते सुटी, मान सरकार ने गाह केंद्र सरकार के उत्ते सुटी, पर मसले जड़ा ने पंजाब दे हले भी उठे ने जी। गल करते हैं बलवंत सिंह राजवाणा दी, उन्होंने अज फिर तो एक चिट्ठी लिखी है, तो नाल दी नाल SGPC के प्रधान हरजिंदर सिंह धामी के वालों भी उन्होंने नाल मुलाकात की गई है, तो लगभग 2 घंटे तक जी है मुलाकात हुई है, गलबात की गई है। तो बलवंत सिंह राजवाणा के वालों एक अल्टीमेटम दिता गया है कि जे तुसी मेरी जड़ा पटीशन पाई हुई है उत्ते गौर ना किया तो मैं 5 दिसंबर तो बाद जो भुख हड़ताल रख लैनी है जी। जनत अज SGPC का वफद गया मिलना, जिहदे विच हरजिंदर सिंह धामी जिहड़े SGPC दे प्रधान ने पटियाला जेल दे विच पहुंचे बलवंत सिंह राजवाणा दे नाल मुलाकात करन दे लई। सो बलवंत सिंह राजवाणा की जेकर पिछोकड़ की गल करिए, पंजाब दे बारहवें मुख्यमंत्री बेअंत सिंह कत्ल मामले दे विच मुख दोषी ने, जिन्हां नूं साल 2007 दे विच फांसी की सज़ा सुना दी गई सी। सो 30 मार्च 2012 नूं जिहड़ा आ फांसी दित्ती जाणी सी बलवंत सिंह राजवाणा नूं, पर उस तो पहलां किसी भी तरीके की पटीशन या फिर किसी भी तरीके की रहम अपील बलवंत सिंह राजवाणा या उन्हां दे परिवार दे वल्लों नहीं पाई। सो उस समय श्री अकाल तख्त साहब दे जिहड़ा ने इह आदेश दित्ता सी कि SGPC नूं कि तुसीं एक पटीशन पाओ, रहम पटीशन, कि जो बलवंत सिंह राजवाणा की फांसी रोक सके। सो जिमें पहला भी जिक्र किया कि 30 मार्च 2012 फांसी दिती जानी सी, सो उस तो पहला पटीशन पई तो 28 मार्च 2012 भारत के राष्ट्रपति दे वल्लों उन्हां दी फांसी की सज़ा नूं रोक दिता गया। सो उस तो बाद लगातार पटीशन जिहड़ा सुप्रीम कोर्ट के, सो इस उत्ते हजे तक कोई फैसला नहीं आया।
जेकर मोहाली की गल चलीए तो मोहाली के बंदी सिंघां की रिहाई के लिए लगातार जिहड़ा मोर्चा भी लगा होया जगतार सिंह हवारा और वालों इस मोर्चे की नुमाइंदगी की जा रही उन्होंने पिता जड़े ने धर्मी पिता उन्होंने वालों भी जरा पूरे मोर्चे की भाग दौड़ संभाली गई है। सो सारे लगातार जरा सारे बंदी सिंह छुड़वाउण दे लई इह मोर्चा चल रहा है। पर बलवंत सिंह राजोआणा की जेकर गल करिए जन्नत तो हमेशा तो वक्रे सुर रहे ने मोर्चे नूं लैके ते मोर्चे नूं लैके पहला भी उन्होंने टारगेट किया कि मोर्चा जरा सियासी लीडर की निगरानी के चल रहा है। सो पोलिटिक्स का नाम दिता से इस मोर्चे को। पर हुण दी जेकर गल करिए थोड़ी नाराजगी अज राजोआणा के वालों जरा एस जी पी सी दिखाई गई है खास करके अकाली दल दे नाल। सो अकाली दल दे नाल भी उन्होंने नाराजगी जताई है कि दोवें धिरां ने मैनू जिहड़ा आ ओह खज्जल करता। उन्होंने कहा कि उन्हां दी जेकर आपां शब्दावली पढ़ीए जिहड़ी उन्होंने चिट्ठी लेके भेजी है कि मैं जिहड़ा रोज़ रोज़ मरन नालों बैटर है कि मैं एक बार फांसी ही ले लाँ जी, जिहड़ी सरकार ने देनी या अदालतां ने देनी है मैं वो फांसी ही ले लाँ। क्योंकि तुसीं दो साल मतलब जे आपां गल देखिए पूरा जन्नत तां 11 साल कुछ 8-9 महीने की बारह साल के करीब की जो गल है। सो 12 साल के कहिंदे तुसीं जिहड़ा आ मेरा मसला नहीं हल करा सके। सो 12 साल का समा कहिंदे तुहानूं मसला हल कराउण च लग गया। नाराजगी जताई गई अकाली दल दे नाल कि अकाली दल की भाईवाल सरकार बनी है केंद्र दे विच। सो भाईवाल कहांदे सी तां अंदोलन दे समय जिहड़ा भाईवाल दी टुट्टी उस तो पहलां तां भाईवाल ही सीगे। 10 साल पंजाब दे विच भी राज कर गए उस तो बाद सेंटर दे विच भी जिहड़ा हुण काफ़ी लंबा समा हो गया सी बीजेपी नूं। सो भाईवाली तो हुण टुटी है 2-3 साल पहला। सो उस तो पहला भी उन्होंने कहा कि भाईवाली सरकार सी उदो भी थोड़े को मेरा मसला हल नहीं करवाया गया जा सकया। सो हुण तुसी सारे रहण दो जाके अकाल तख्त साहब दे उत्ते माफ़ी मंगो, मैं आप ही कहिंदे कर लूँगा कुछ ना कुछ। सो 5 दिसंबर तक का अल्टीमेटम जिहड़ा आ एस जी पी सी नूं देता कि जां तां तुसी पटीशन वापस लै लो जां तां फिर हल करा दो, नहीं तां फिर मैनूं दस दो मैं अपना हल खुद कर लाँ। सो एक आह वड्डी पटीशन जिहड़ी है आह अल्टीमेटम जिहड़ा बलवंत सिंह राजोआणा दे वल्लों दित्ता गया क्योंकि अकाली दल दे नाल जेकर आपां देखिए तो बलवंत सिंह राजोआणा दी भैण जिहड़ियां ने उन्हां दे वल्लों चोणां भी लड़ियां गईआं सी संगरूर दे विच। सो एक्टिव पॉलिटिशियन भी कह सकते हैं कि राजोआणा दी जिहड़ा भैण ने वो हैगे ने अकाली दल दे। सो लगातार जिहड़ा संबंध ने वो भी अकाली दल दे नाल जुड़दे रहिंदे ने। सो हुण नाराजगी जताना वो भी इस तरीके दे नाल सो किते ना किते सवाल तां खड़े करदा है कि बलवंत सिंह राजोआणा जे आपां शब्दावली पढ़ीए कि मैं जिहड़ा रोज़ रोज़ मरन तो बैटर है कि मैं इक्को दिन फांसी लैं। सो ये शब्दों का जिहड़ा उच्चारण उन्होंने वालों किया गया। सो अल्टीमेटम भी जिहड़ा हुण एस जी पी सी नूं ते अकाली दल नूं दे दिता गया है कि 5 दिसंबर तक का समा है तुहाडे कोल, जां तां कोई पटीशन वापस लै लो या फिर जाके माफ़ी मंग लो श्री अकाल तख्त साहब दे कोल। जी बहुत बहुत शुक्रिया विवेक अज दे डिस्कशन दा हिस्सा बनन दे लई। ते जिवें कि अज दे डिस्कशन दे विच जानने आ कि किस कल दा जिहड़ा सद रुत इजलास दा जिहड़ा सैशन होएगा कि कुछ ओहदे विच हो सकदा है, पेंडिंग बिलां नूं मंजूरी मिल सकदी है या होर मुद्दयां ते जिहड़ी डिस्कशन हो सकदी है। ते नाल दे नाल किसानां दे बारे भी गल कीती है कि किसानां दे वल्लों धरना चुक लिया गया है ते पर हजे भी जिहड़ा आ 19 दिसंबर दा समा आउणा हैगा आ। की कुछ हुंदा 19 दिसंबर नूं मीटिंग तों बाद विच कि धरना वापस लगदा है या फिर किसानां दीआं मंगां जिहड़ियां ने ओह मन्नियां जांदियां ने। फिलहाल इस डिस्कशन प्रोग्राम च इन्ना ही, देखदे रहो स्काई न्यूज़ पंजाब। सत श्री अकाल।